एवरीवन, आज की वीडियो में आपको SBL ब्रांड के बायोकेमिक नंबर 6 के बारे में बताऊंगी। अगर आपको बार बार कफ और कोल्ड की प्रॉब्लम हो रही है बार बार, और आपका गला ख़राब रह रहा है और गले में खराश हो रही है, और आपको सर दर्द भी रहता है और सांस लेने में भी दिक्कत होती है, और कफ और कोल्ड की प्रॉब्लम है, तो SBL ब्रांड का बायो कॉम्बिनेशन नंबर 6 चार टैबलेट आप दिन में 3 बार ले सकते हैं। इसको प्रेगनेंसी में भी ले सकते हैं, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। बच्चे और बड़े और बुज़ुर्ग इसको ले सकते हैं, और ओल्ड एज पर्सन में भी ये बहुत ही अच्छा काम करती है। SBL ब्रांड की बायो कॉम्बिनेशन नंबर 6 कफ कोल्ड के लिए बहुत ही इफेक्टिव है, सर्दी खांसी जुकाम के लिए। आई होप लाइक माई वीडियो, प्लीज़ सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।